गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज मम्मी पूरा सफाई कर रही है पूजा रूम का, क्योंकि आज है 2 फरवरी और आज है मेरे दादाजी का बरसी। तो मम्मी इस बार घर नहीं जा पाई, इस बार मेरे पास ही है, तो यहीं पे पूजा कर लेंगी। शेर आपका दादाजी पैदा हो गया ना? पैदा नहीं होता तो हम लोग का ऊपर से टपक के आते थे। नहीं रे, पैदा नहीं, मरे थे आज। करेक्ट है, आज उनका डेथ हुआ था। करेक्ट है। अभी नया आ गया ना? कौन आ गया? नया दादा नहीं, वो मेरे दादाजी का वो बना हुआ है ना, स्मारक और मूर्ति ऐसा। वही हर साल के होता मम्मी है। पापा माने हुए कि जब तक वो रहेंगे तब तक हर साल करेंगे। जी मर गए थे तो अभी आ गया। आप लोग में ऐसा होता है ना क्या? कि एक जनरेशन आ जाता है तो वो पीछे वाला छूटते जाता है। जब आज पूजा में करते हैं तो वैसा सोच के नहीं करते हैं मम्मी। वो सोच कर हम लोग नहीं। पापा जी वो बनवाए हैं तो वो सोचे कि जब तक रहेंगे तब तक हर साल करेंगे और पूरे गांव को खिलाएंगे। तो पापा का सेंटीमेंट है, पापा मम्मी का सेंटीमेंट है। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय ब्लॉग। आज है 2 फरवरी और आज का दिन का शुरुआत हमारा हो चुका है और ब्रेकफास्ट में बना है लेमन राइस, क्योंकि आज मोमेंट नहीं रुकने वाले हैं। आज थोड़ा उनका तबीयत भी ठीक लग रहा है, मैं भी नहीं रोकूंगी क्योंकि काम करना भी इम्पोर्टेंट है। तो आज जाएंगे तो टिफिन लेके जाना है, इसलिए बनाई हूँ लेमन राइस। कैसा फील हो रहा है वैसे मोमेंट आज आपको? अंदर से आज कल जैसा लग रहा है, मतलब खाने का मन नहीं हो रहा है इस टाइप का? आज भी लग रहा है या ठीक है? यानी कि आज आप परफेक्ट है, खाली गला आपको खांसी हो रहा है गले में। वो बोल रहा था 15 दिन रहता है। ये 15 दिन रहता है? मतलब आपको कोरोना ही हुआ था? नहीं, सभी का ऐसा हो रहा है अभी। ओ, अभी सबको ऐसे ही हो रहा है? सेम। और बाबू सुबह 4 बजे से उठ के खेल रहा था। खेलने के बाद आराम से अभी नानी उसका मसाज कर दी है और अभी फिर से सो रहा है। उसका काम ही वही है, खेलो खाओ, खेलो पियो सो जाओ। क्या करें? और जब भूख लगे तो तो चलिए करते हैं ब्रेकफास्ट और कुछ घर का काम करते हैं, मिलते हैं उसके बाद आप लोगों से। अभी हो गया है शाम और शाम में ये देखिए नानी के गोद में सोना नहीं है इसको, हर थोड़ी देर में आँख खोल दे रहा है, झूठ मूठ का हम लोग को बेवकूफ बना रहा, सो गया। क्यों सोए सांझ को? सांझ को कब बाबूरे हम क्यों सोए शाम को? और मोमेंट भी आज नहीं गए हैं साइड पे, घर पे ही हैं, बिकॉज बेचारे का सुबह से इतना खांसी हो रहा है ना कि कुछ बोल नहीं पा रहे। अभी तो ठीक है। देखिए आप तो पी हुई है। ए चीकू, चीकू बाय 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 करो बाय बाय। और मोमेंट को बहुत ज़्यादा खांसी हो रहा था तो ये वाला सिरप पिया है, एस्क्रॉल D+, बट इससे रिलीफ हुआ है, बहुत रिलीफ हुआ है। एकदम ही नहीं बोल पा रहे थे और जब फ़ोन पे बात कर रहे थे तब तो बिल्कुल ही नहीं बोल पा रहे थे और उसके बाद रिलीफ हुआ है। अशियो देखो, आप हमेशा फोन में रहती, आप हमेशा फोन में रहती। इसको बेबी को फीडिंग कराते टाइम में मैं क्या करूं बैठ के, बोलो? प्लीज कुछ यूट्यूबर है जिसका ब्लॉग मुझे पसंद है तो उनका देख लेती हूँ बैठे बैठे, यही टाइम तो मिलता है, बाद में तो देखने देता नहीं है कुछ भी। क्या कर रहे हैं आप? ये बलून पहले कितना था अभी कैसा हो गया वो दिखा रहा पता है आपको, इधर से सुना देते हैं ना चीकू को तो बहुत अच्छे से उसको देखता है, मतलब कलरफुल उसको दिखता है ना, अच्छे से देखता है। मैं सोच रही हूँ ये खत्म हो जाएगा फिर से वहां पे लगा दूंगी। देखो ये पहले था, ये वाला भी देखिए कैसे बलून हो गया, देखिए देखिए हाँ कैसे हो गया। एग्जैक्टली 2 मंथ्स नहीं 1 मंथ हो गया, ऐसा हो गया न्यू ईयर का, तो ऐसा हो गया। सॉरी, खांसी हो ही रहा है मोमेंट आपको। अभी 15 दिन में ये भी ऐसा ही होने वाला है, ये हम टेस्ट करने वाला हूँ अभी। टेस्ट करने का जरूरत नहीं है, ये ऐसे ही हो जाएगा। ओके, नॉट इश्यू।
आज वॉक नहीं किए शियो? की हूँ ना अभी। हम नहीं देखा। क्या करूँ मोमेंट, आप तो अब भूल ही गए हैं हमको। अच्छा, आप हम ये रूम में एंट्री करने में भी नहीं दे रही है? उससे पहले भी मोमेंट, मतलब आपको कोई चिंता नहीं कि मेरा हेल्थ ठीक होना नहीं होना, बस बेबी आने तक था। अभी रोना मत, रोना मत। अंदर से आ रहा है वो, अंदर से रो मत। आ रहा है। ठीक है, आज हम इधर ही सो लेता हूँ। नहीं मोमेंट, अभी 2-3 दिन तक यू आर नॉट अलाउड इन दिस रूम टू स्लीप। ओके, अभी खाना खाई? खा लिया। ठीक है, आपको बोलो व्यूवर्स को बाय बोलो, गुड नाइट बोलो। ओके बाय, गुड नाइट। मिलते हैं कल आप लोगों से एक नए ब्लॉग के साथ। टिल देन अपना ख्याल रखिए, अपने फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए, खूब सारा मस्ती कीजिए और मेरे ब्लॉग को देखते रहिए। और लाइक शेयर नहीं किए तो वो जरूर कर मत करना। क्यों नहीं करना? अगर उनको पसंद है तो क्यों नहीं करेंगे? सही। ऐसे ही बोल देते आप लोग, बुरा कर देते आप मेरा। सो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए अगर आपको पसंद आता है मेरा ब्लॉग तो, एंड सब्सक्राइब तो जरूर कर दीजिए। चलिए मिलते हैं कल। बाय, गुड नाइट। गुड नाइट इनविजिबल। आप क्यों? आप अपना फेस भी दिखा दो इसीलिए इनविजिबल इनविजिबल में। हाय राम।